नमस्कार दोस्तों। आज हम वास्तुशास्त्र पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, यदि आपका जो दरवाज़ा है, अगर उसको खोलने और बंद करते समय उसके कब्ज़ों में से आवाज़ आती है तो ये गृह स्वामी के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही बुरा होता है और घर की पॉजिटिव ऊर्जा की क्षति होती है। इसको दूर करने के लिए हर मंगलवार शनिवार को कब्ज़ों में 2-2 बूंद सरसों का तेल डालें, से ये निगेटिव ऊर्जा खत्म हो जाएगी। धन्यवाद।